हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको अपने फ़ोन के अंदर जो डायल पैड साउंड है उसे इनेबल करना है तो कैसे कर सकते हैं। इसी वीडियो में आपको बताने वाली है कि आप अपना डायल पैड साउंड कैसे ऑन कर सकते हैं। जब आप अपना कोई भी नंबर डायल करते हैं तो आपके में कोई भी साउंड नहीं मिलता है, इसे आप कैसे इनेबल करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद नीचे आ जाना है, साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, इसमें जाएंगे। इसमें जाने के बाद डायरेक्ट आपको सबसे नीचे आ जाना है, मोर साउंड एपन्स का ऑप्शन मिल जाता है, इस पे जाएंगे। इस पे जाने के बाद यहाँ से आपको ऑप्शन मिल जाता है डायल पैड टोन, इसे आप इनेबल कर देंगे और चाहे से इसे आप यहाँ से ऑफ भी करा सकते हैं। और साउंड आपको सारे यहीं मिल जाते हैं, जिसे आपको ऑफ करना हो तो यहाँ से आप इन्हें ऑन ऑफ कर सकते हैं। इसे आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। हमारा ये ऑन हो चुका है, यहाँ से हम बैक करते हैं। अब आप अपने डायल पैड में जाएंगे, यहाँ आपको साउंड ऑन हो जाता है। तो इस प्रकार से अपने फ़ोन के अंदर डायल पैड साउंड को ऑन करा सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार आएँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको वीडियो नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले।